हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज जाना था मुझे सुबह सुबह अपनी गौशाला गाय का दूध निकालने। तो ये देखो गाइस, ये है हमारी गौशाला। तो यहाँ पे ना हमने दो प्रकार से लॉक दिया होता है, एक बाहर से और एक अंदर से। ये देखो गाइस, ये है अंदर वाला लॉक। क्योंकि जो ये वाली गौशाला है ना, ये है जंगल के साथ। मतलब यहाँ पे एक साइड को जंगल है और दूसरी साइड को हमारे खेत है। तो बाघ वगैरह की डर रहती है, इसीलिए हमें इसमें लगाया होता है एक अंदर से और एक बाहर से लॉक। तो यहाँ पे मैं चल पड़ी थी गाय का दूध निकालने के बाद घर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।